नमस्कार, मैं हूँ सुकृति रॉय चैटर्जी और बोल स्काई में आप सभी का स्वागत है। नाक बंद होने की परेशानी पूरी दिनचर्या और रात की नींद को भी बिगाड़ देती है। बंद नाक यानी नाक में जमाव तब होता है जब नेजल कैविटी में सूजन आ जाती है। इसकी वजह से बलगम बनने लगता है, जिससे सांस लेने में भी दिक्कत हो सकती है। बंद नाक की समस्या सर्दी जुकाम के कारण भी हो सकती है। जब सर्दी जुकाम के कारण नाक बंद हो तो उसे खोलने के लिए घरेलू उपचार पर्याप्त हैं। लेकिन अगर लगातार ये परेशानी बनी रहे तो डॉक्टर से परामर्श लेना जरूरी है। बंद नाक के कारण बोलने या सुनने में भी परेशानी हो सकती है। स्थिति गंभीर होने पर नींद नहीं आती और इंसान खर्राटे लेना शुरू कर देता है। बंद नाक के कारण चेहरे और सिर में भी दर्द हो सकता है। ऐसे में आप 3 से 4 लहसुन की कलियों को 1 कप पानी में उबालें। इसमें आधा चम्मच हल्दी